यदि आपके घर में बिल्ली है तो आपसे ज्यादा मेंटली स्ट्रांग दुनिया में कोई नहीं है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? देखो, साइंस के अनुसार बिल्ली पालने वालों को हृदय रोग और स्ट्रोक का खतरा कम होता है। साथ ही ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल भी बेहतर रहता है। बिल्लियों के साथ समय बिताने से तनाव के हार्मोन्स कोर्टिसोल कम होते हैं और एंडोर्फिन व सेरोटोनिन जैसे फील गुड हार्मोन बढ़ते हैं। बिल्लियों को गले लगाने या उनके साथ खेलने से खुशी और सुकून की भावना आती है, जिससे आपका मूड अच्छा रहता है। घर में सकारात्मक माहौल बनाती है और नकारात्मक ऊर्जा को दूर करती है। बिल्लियां आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करने में मदद कर सकती हैं, खासकर छोटे बच्चों में।